बेटा वैभव हम लोगों को बीच में होता और वो विशेष सत्यापन करना निश्चित तौर पर ये स्थानीय प्रशासन की लापरवाही है। और इतनी नृशंस हत्या घटना करने के बाद भी पुलिस प्रशासन द्वारा बगल के घर के अंदर बुलडोजर की कार्रवाई की गई और पूरी शिथिलता बरती। आए दिन इस तरह की घटनाएं हो रही है। मैं आप मीडिया के माध्यम से मैं प्रशासन को आगाह करना चाहता हूँ कि ये जो व्यापारी समाज के बच्चों के साथ या व्यापारी परिवार के साथ आए दिन घटनाएं हो रही है।